नाज़रीन, मैं हूं कलीम इम्तियाज और आप देख रहे हैं टुडे पाकिस्तान। खबर शामिल करते हैं लसबेला से। मोटरवे पुलिस लसबेला ने मुख्तलिफ मुकामात पर कार्रवाई के दौरान गाड़ियों से निकाले जाने वाली सर्च लाइट पर बुलडोजर चलाकर ज़ाया कर दी। हमारे नुमाइंदे फिदा हुसैन मगसी के मुताबिक बलोचिस्तान नेशनल हाईवे मोटरवे पुलिस का हाई कोर्ट की हिदायत पर आईजी डॉक्टर कलीम इमाम और एडिशनल आईजी जावेद अली मेहर की हिदायत पर SP मोटरवे अजमल खान खोसो की ज़ेर निगरानी DSP Asadullah Abro की टीम के हमरा मुख्तलिफ मुकामात पर गाड़ियों से निकाले जाने वाली सर्च लाइट एक्स्ट्रा लाइट को SP मोटरवे पुलिस लसबेला अजमल खान खोसो और DSP असदुल्ला अब्रो की निगरानी में ऑपरेशनल ऑफिसर मोहम्मद तारिक चौधरी, सब इंस्पेक्टर इरफान तरीन, एडमिन ऑफिसर जहांदार शाह और टीम के हमरा भवानी के मुकाम पर बुलडोजर चलाकर अवाम को ये पैगाम दिया कि हैवी व्हीकल और दीगर गाड़ियों के आगे कलरफुल लाइट लगाना कानून के खिलाफ है और ये सामने से आने वाली गाड़ियों के लिए किसी हादसे का सबब भी बन सकती हैं। SP मोटरवे अजमल खान ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि मोटरवे पुलिस अवाम अल नास की जान की हिफाजत के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है और हम आवाम के खादिम हैं और इनकी खिदमत हमारा फ़र्ज़ है।